दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जो इंजीनियरों से भी आगे निकल गया। यह कैप पेंडुलेंटिक अपने अनोखे घोंसले के लिए जाना जाता है। यह अपना घोंसला पेड़ के बिल्कुल अंत में बनाता है ताकि बंदर या भालू उसके घोंसले तक ना पहुंच सके। लेकिन यदि सांप या अन्य जानवर उसके घोंसले तक पहुंच जाएं तो भी वह कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि यह पक्षी अपने घोंसले में 2 चैम्बर बनाता है और दोनों चैम्बर के बिल को अलग अलग कर देता है। जिस चैम्बर में यह पक्षी अंडे देता है उसे बहुत छोटा रखता है और दूसरे चैम्बर के बिल को बड़ा रखता है, ताकि अगर कोई जानवर उसके घोंसले में जाए तो हमेशा बड़े रास्ते से ही जाता है, लेकिन उसे वहां कुछ नहीं मिलता। तो दोस्तों, इस पक्षी की चतुराई के लिए एक लाइक तो बनता है।